चिड़िया ने भगवान से शिकायत की कि हे परमात्मा, बड़ी मुश्किल से तिनका तिनका चुनकर मैंने घोंसला बनाया था, लेकिन आपने तूफान भेज दिया और मेरा घर उजड़ गया। तभी ऊपर से आवाज आई कि तेरे घोंसले में एक सांप आ गया था जो तुझे खाने वाला था, इसलिए मैंने तूफान भेजा ताकि तू वहां से उड़ जाए और तेरी जान बच जाए। दोस्तों, ठीक इसी तरह कई बार हमारी जिंदगी में ऐसी मुसीबतें आती हैं जिनका कारण हमें समझ नहीं आता, लेकिन हमें यह भी नहीं पता होता कि भगवान हमें कितनी बड़ी परेशानियों से बचा रहे हैं। अगर आपको लगता है कि भगवान आपको कष्ट के पास ले आए हैं, तो भरोसा रखिए, वो आपको कष्ट के पार भी ले जाएंगे।